हेलो दोस्तों, मैं राजेश चौहान, माय यूट्यूब चैनल बुलेट मास्टर। दोस्तों, आज हम जा रहे हैं मायापुरी खराद का काम कराने के लिए और क्रैंक किस तरीके से रिपेयर होती है वो भी आपको आज इस वीडियो में दिखाऊंगा। और एक बहुत ही बढ़िया खरादिया है जो खाली बुलेट का ही खराद का काम करते हैं, स्पेशलिस्ट। चलते हैं फटाफट से, कौन सी क्रैंक है वो भी आपको दिखाता हूँ और किस तरीके से रिपेयर होती है, किस तरीके से सीधी होती है, थोड़ा सा वो भी दिखाऊंगा आपको इस वीडियो में। बाकी ये रही दोस्तों क्रैंक 500 सीसी क्लासिक की है। चलते हैं फटाफट। मायापुरी पहुंचने के बाद कौन सी दुकान है वो भी आपको इस वीडियो में दिखा दूंगा मैं, और वहाँ का कॉन्टैक्ट नंबर वो भी आपको दे दूंगा वीडियो में। दोस्तों, मायापुरी हम आ चुके हैं खराद की दुकान पे, और कौन सी दुकान है वो भी आपको दिखाऊंगा और कहाँ पे है, ऊपर एड्रेस वगैरह सारा दूंगा वीडियो के एंड में दोस्तों आपको। और ये हैं भाई हमारे अजय भाई। कितने टाइम से काम कर रहे हो भाई आप? मुझे हो गया सर जी 2001 से हम लगे थे काम करने के लिए। अब मान लो 20 साल करीब तो हो ही गए। 20 साल करीब इनको हो गए। बाकी उस्ताद जी हमारे हुआ करते थे, वो अब नहीं रहे, एक्सपायर हो गए, जिनसे इन्होंने काम सीखा था। उन्हीं की शॉप संभाल रहे हैं। अब ये उन्हीं की शॉप संभाल रहे हैं। ये रही इसकी क्रैंक, और क्रैंक किस तरीके से रिपेयर होती है वो भी आपको इस वीडियो में दिखाने वाले हैं दोस्तों। आज हम खोल गए। क्रैंक किस तरीके से खुलती है ये भी आप देख सकते हैं। और जब भी काम कराएं अपनी रॉयल एनफील्ड बुलेट का, खराद का काम कराते हैं तो किसी स्पेशलिस्ट से ही कराएं। जैसे कि मैं जब भी कोई गाड़ी खोलता हूँ तो हम अपनी गाड़ी का जो भी खराद का काम कराते हैं, जो बुलेट का स्पेशलिस्ट है उसी से ही कराते हैं। बाइक वाले से आप काम कराओगे, गाड़ी कभी आपकी सेट नहीं होगी। बाकी हमारी पिन सही है दोस्तों। भाई कह रहे हैं कि पिन चल जाएगी, इसका बैरिंग डलेगा। ये रहा हमारा नया बैरिंग। बाकी करते हैं फिटिंग। अब इसके अंदर पॉलिश होगी। हाँ, वो तो खैर पॉलिश वगैरह तो होगी। हाँ, कमाई क्रैंक हमारी सीधी हो चुकी है दोस्तों।
क्रैंक हमारी कंप्लीट हो चुकी है अब। और क्रैंक किस तरीके से रिपेयर हुई ये आपने वीडियो में देख ही लिया दोस्तों। बाकी मिलते हैं दोस्तों आपसे फिर एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद दोस्तों आप देख सकते हैं GL ऑटो इंजीनियर। आपको बुलेट का कोई भी खराद का काम कराना है आप यहाँ करा सकते हैं मायापुरी में। ये वर्क गैराज है खराद का। और जो इस पर मोबाइल नंबर डला हुआ है ये बंद है नंबर दोस्तों, इस नंबर पर ट्राई ना करें। और अगर आपको नंबर चाहिए तो मैं भी आपको देता हूँ नंबर। ये रहा ये कार्ड इस दुकान का, अजय भाई, जिनका ये फ़ोन नंबर भी है, आप देख सकते हैं पूरा एड्रेस भी है। बाकी ये है वर्कशॉप इनकी, आप देख सकते हैं दोस्तों। आपको किसी भी तरीके का बुलेट का काम कराना अपना खराद का, ओल्ड मॉडल हो न्यू मॉडल हो कोई सा भी मॉडल हो आप करा सकते हैं दोस्तों। और ये खाली ओनली बुलेट का ही खराद का काम करते हैं और अकेले ही काम करते हैं दोस्तों।